Yes, so guten Abend. Today we will see some of the exercises which are remained from Abschnitt 2, that is chapter number 2. In the last lecture, we have seen the numbers, and these numbers are very important according to the numbering system, or in dialogues, or the because the numbers are given to everything, and that numbers. The things are very important. So the exercises of numbers that also we have seen, and today we will come back to the chapter number 2. And the chapter number 2, the sum of the exercises which are remain that we will solve. So I think Ria, have you done this accusative? Hello, hello Ria. हेलो हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? हेलो हेलो, एनीबडी एल्स? हाँ हेलो, यस ध्रुव, एम आई ऑडिबल? आई ऑडिबल। हाँ यस, ओके ओके ओके। सो लास्ट टाइम हैव यू सीन द अकोजिटिव दिस एक्सरसाइज, और वी हैव टू डू इट नाउ? हेलो हेलो सर रिया, यस सर, बाकी ये वाला बाकी है। ये सर वाला बाकी ऑपोजिट? है। हाँ बोल बोल ध्रुव। हाँ सर, ऑपोजिटिव बाकी है शायद। हाँ, नहीं, सो आई एम जस्ट वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स, सो प्लीज बी देयर, ओके? एटलीस्ट वन और टू पर्सन, राइट? ध्रुव और रिया, राइट? प्लीज बी प्रेजेंट till this particular the end of the lecture, so that I will come to know whatever I am saying, whether you are understanding or no. So accusative, so we know it accusative when we are going to use it. Whenever we are doing some action, you have to use accusative. So you can see this Richard Zacht, den Zacht, right? We know the original article is der Zacht. It becomes den because Richard is saying something, saying the sentence. So actually he is doing accusative, he is doing some action. Now let's say zeigen Sie einen Bleistift, right? So show me or show a pencil. So you are showing something, you are doing something. So it is action. And you can see the nominative means the first form is called as nominative form. So here we have got der Satz is richtig. So der Satz, it is perfectly, it is in nominative form. It is a subject, so it is in nominative form, right? And now we have seen that nur masculine singular hat eine accusative form. Why? Because it is der, it becomes den, right? That's it. That's why. Otherwise, if you are talking about das, it remains das. If you are talking about die, it remains die only in accusative. So accusative, only the masculine case changes. Even though if you are talking about the indefinite article, it is for only this ein, and if you are talking about the accusative form, it is einen, right? Otherwise, if you see, the das is ein only, and the accusative form is also ein, and for feminine it is eine, and accusative is also eine. So if you see this, only masculine changes, and that is what is written over here. Nur means what? Only. Nur means only masculine singular has an accusative form, eine accusative form, like that. Okay, so that's why the exercise is so simple, that wherever we found any kind of the article which is having the masculine, there only we will have some we have to change it, otherwise both are same. So let's do it. Herr Müller erklärt. Right, Ria, you tell me what is the answer? Hello? एक Huh. What is what? What is it, does there or d? डी Does what? Okay, दस does what? Okay, and does becomes does only. So my fill in the blanks is what? Herr Müller erklärt does what? Correct? Is it fine? Hello?
हेलो. यस सर। हाँ ओके. ध्रुव कैन यू टेल मी नेक्स्ट वन. डी श्यूलियर श्लीजन. दस हेक्टर। नो नो नो. नाउ हियर इट इज व्हाट? इट इज प्लूरल फॉर्म ओनली ना. इट इज प्लूरल फॉर्म ओनली. सो प्लूरल इज डी. एंड इफ यू सी द चार्ट, इट इज डी डी राइट. डेनन डेयर. सो डी डी ओनली राइट. सो हियर इट इज डी. सो डेयर श्यूलियर श्लीजन डी हेफ्टर ओन डी ब्यूशेर. इट इज डी ओनली. ओके, बिकॉज इट इज प्लूरल फॉर्म. प्लूरल अकुजिटिव फॉर्म. प्लूरल अकुजिटिव फॉर्म. सो वॉट द एक्चुअली स्टूडेंट्स आर डूइंग, लेट्स फाइंड इट आउट अगेन द मीनिंग ऑफ इट. हेयर म्यूलर एयरक्लेयर डस वॉट? मिस्टर म्यूलर एक्सप्लेन्स द वर्ड. एक्सप्लेन द वर्ड. द स्टूडेंट्स. डी श्यूलेयर मीन्स द स्टूडेंट्स. इट इज प्लूरल फॉर्म. श्लीजन मीन्स क्लोज. द स्टूडेंट्स क्लोज द नोटबुक्स एंड द बुक्स. इट इज लाइक दिस. ओके नेक्स्ट. अंटोन विडरहोल्ट. वॉट इज दिस? एनी वन? अंटोन विडरहोल्ट. डी फ्रैग। वेरी नाइस. डी फ्राग. बिकॉज इट्स डी ओनली एंड इन अकुजिटिव फॉर्म इट इज डी. सो डी फ्राग. वेरी नाइस. रिचार्ड फेयरस्टेहेट डैश झाट्स निस्ट. रिया. रिचार्ड फेयरस्टेहेट. नो झाट्स इज वॉट? डेयर झाट्स. अरे अभी देखा ना हम लोग ने इधर. डेयर झाट्स ना. डेयर झाट्स. और उसका ऑपोजिट डेन झाट्स. सो रिचार्ड फेयरस्टेहेट डेन झाट्स निस्ट मीन्स रिचार्ड डज नॉट अंडरस्टैंड द सेंटेंस. फेयरस्टेहेन मीन्स टू अंडरस्टैंड. ओके. हेयर रॉबर्टसन मार्क्ड डैश फेलर. यस सर। प्लूरल है क्या इधर? इधर हाँ नहीं सर। रहेगा. हाँ प्लूरल भी रहेगा. और नहीं प्लूरल रहेगा तो आइन आएगा ही नहीं, बिकॉज आइन के लिए देर इज नो प्लूरल फॉर्म है ना. देर पहले। हाँ डेयर फ्यूलर है बट इट इज आइन ना. सो आइन हाँ का ऑपोजिटिव क्या है? आइनन. सी दिस करेक्ट. ओके। सो व्हाट इज व्हाट शुड बी द आंसर? हेयर रॉबर्टसन मार्क्ड आइनन फेलर. करेक्ट. हेलो. यस सर. ओके. सो आई थिंक यू रिमेंबर द चार्ट. प्लीज यू रिमेंबर द चार्ट. राइट. दिस चार्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देयर देन डैम डैश एस देन डी डी देयर देयर देन डैश डैश डैम डैश एस एंड प्लूरल फॉर्म डी डी देन एन there. This is what the nominative. The first line is nominative, accusative, dative and genitive, right? And then if you see the indefinite article ein, einen, einem, eines s, then eine, feminine, eine, eine, einer, einer, and neutral is ein, ein, einem, eines s. There is no plural form for this indefinite article, right? So ये अगर चार्ट आपके दिमाग में परफेक्ट है तो मुझे नहीं लगता है कि इसमें कुछ डाउट आएगा. नाउ द थिंग इज दैट अवर वोकेबुलरी वोकेबुलरी must be strong. Whatever we have seen, you can just see over here in the last page only, we have seen many of the nouns and many of the articles of these particular nouns, right? Each noun has got the singular form and the plural form,
राइट, बोथ द फॉर्म्स वी हैव सीन, करेक्ट, सिंगुलर एज वेल एज प्लूरल. ऑन द सेम लाइन वी आर हैविंग दिस एक्सरसाइज, सो वी आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ नाउन विच इज यू कैन से आउट ऑफ दिस कंटेक्स्ट, राइट. सो वॉट एवर नाउन्स वी हैव स्टडीड, बेस्ड ऑन दैट ओनली वी हैव गॉट दिस एक्सरसाइज. सो वॉट एवर नाउन वी आर फाइंडिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड रिमेंबर इट्स ओरिजिनल आर्टिकल. ओरिजिनल आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट. ओरिजिनल आर्टिकल आपका अगर रॉन्ग हो गया, सो यू कैनॉट पुट एनी काइंड ऑफ अकोजेटिव एज वेल एज, इवन दो इफ यू आर टॉकिंग अबाउट डोमिनेटिव इट इज ऑल्सो रॉन्ग. अगर झार्ट्स को आप लोग डी झार्ट्स बोल रहे हैं, सपोज इट्स रॉन्ग, देन इफ यू आर पुटिंग डी झार्ट्स इज रिस्टिश, देन एवरीथिंग इज इनकरेक्ट, राइट. वी मस्ट नो झार्ट्स इज देयर झार्ट्स, राइट. And only one way to remember this thing is read this whatever nouns, whatever we have studied up till now, right? Many times. Whenever you will get a small time, please look at this exercise, look at this, the vocabulary, look at the verb, conjugate that verb, try to remember the plural form and the singular form of the noun. It's very, very important, very, very important, right? Otherwise, it will not make any kind of sense to speak German language without this knowing the particular article as well as the verb, right? Very important, बहुत important है ये इतना, because इसके अलावा नहीं चलेगा. हम लोग को ये बार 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 repeat करने का ही है, right? You have to remember this. So next is der Lehrer verbessert. What is then? Here, what should be there? The teacher corrects. Verbessern means to correct. Failure means mistake, right? And failure is der readers. What is that? Der. Anyone? Der. So der failure, then failure. So we have to write here der Lehrer verbessert, then failure. Den aega. Kyu den aega? बिकॉज इसको अकोजिटिव में डालने का है. अकोजिटिव में क्यों डालने का है? बिकॉज इट इज डूइंग सम एक्शन. द टीचर करेक्ट्स द मिस्टेक. उंट विडरहोल्ट हियर व्हाट शुड बी द आर्टिकल? फ्राग इज डी फ्राग. वेरी नाइस. डी फ्राग इज डी फ्राग. परफेक्टली राइट. डी किंडर फ्रागन डेर लेरर डेन लेरर डेन right then later correct. Dhruva ich frage dash freund. Ich frage dash freund einen freund. Why? Because freund is der freund, right? Der freund hai, so we know it einen so ich frage einen freund, okay, because it is accusative. Was zeigt Peter? What does Peter show? Er zeigt now dash tisch. Tisch means what? Table. So table, tisch is der readers. What is that? Der tisch. Very nice. So here we are going to put what accusative. So er zeigt. Very nice. Very nice. Den tisch. Den stuhl. है ना. डेर स्टूल है तो डेन हो गया. डेन फ्यूलर डेर फ्यूलर है तो डेन फ्यूलर हो गया. डी लैंप है तो डी लैंप ही हो गया बिकॉज इट इज अपोजिटिव. डेर ब्लाइस्टिफ्ट तो डेन ब्लाइस्टिफ्ट. डस हेफ्ट तो डस हेफ्ट बिकॉज इन अपोजिटिव इट इज डस ओनली. श्वाम डेर श्वाम इज डेन श्वाम. श्वाम मीन्स स्पंज, राइट. सो वॉट ही इज शोइंग, सी ऑल दीज थिंग्स दैट ही इज शोइंग. Air like dentish, air like denstuhl, air like denfühler, air like dilampa, like that. Okay, so that's why all these nouns and all these articles you have to put it in accusative form, right? Iske liye bolo accusative form. What is the plural form of swam? Swam, swema, swema. Dash e. क्या बोलते हैं? E add होएगा आगे. हाँ, ई ऐड हो गया और ए के ऊपर उमलाउट आएगा. ओके सर, श्वेम हो जाएगा. सी यू कैन लुक एट दिस चार्ट. ये देखो श्वाम है ना, डेर श्वाम डी श्वेम.
ये देखो, सी दिस इज इम्पोर्टेंट, सी डेयर श्वाम डी श्वेम, ऐसा हम लोग लिखते हैं ना, डबल कोट्स एंड ई, वैसे ही डी स्टार डी स्टेट, डेयर स्टूल डी स्ट्यूल, डी वांड डी वेंड, है ना। तो जिधर जिधर आपका वॉवेल्स है उसके ऊपर प्लूरल फॉर्म में उसके ऊपर डबल डबल कोट्स यानी उमलाउट आता है और ई ऐड करने का। सो डेयर फूस डी फ्यूस, फूस नहीं फ्यूस, वाई फ्यूस बिकॉज यू उमलाउट तो यू आ गया है ना, फ्यूस, करेक्ट। सो दैट्स आई एम टेलिंग यू नो दिस दिस आर समथिंग लाइक यू नो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट वी शुड अंडरस्टैंड, राइट। दीज आर द टाइप्स ऑफ आर्टिकल्स, मैं पहले ही बोल चुका हूँ ना, दीज आर सम टाइप्स ऑफ कैटेगरीज ऑफ आर्टिकल्स, यू नो देर आर लॉट्स ऑफ कैटेगरीज ऑफ आर्टिकल, लॉट्स ऑफ थिंग्स आर गोइंग टू कम राइट वंस वी विल गो अहेड वन बाय वन, बट वॉट एवर वी हैव सीन वी हैव टू स्टिक विद दैट, वी हैव टू डू द लॉट्स ऑफ एक्सरसाइज, राइट। इफ यू आर रिटन इट इन द नोटबुक, ये अगर आपने नोटबुक में लिखा है, सपोज नोटबुक में आपने बराबर से लिखा है डेयर डी डस और उसका प्लूरल फॉर्म, सो डेफिनेटली आई विल श्योर दैट यू विल नॉट रिमेम्बर, यू विल नॉट डू द एनी काइंड ऑफ मिस्टेक्स, ओके फाइन। सो वार्स फेरस्टेड हेयर कार्लिस निस्ट, वॉट डज मिस्टर कार्लिस नॉट अंडरस्टैंड, नॉट अंडरस्टैंडिंग। सो एयर फेरस्टेड, वॉट इज दिस एयर फेरस्टेड, दे वेरी नाइस। देन दैट निस्ट, सो एयर फेरस्टेड डी फ्राग, सो डी का डी रहेगा, डी एंटवर्ड का डी रहेगा, डस वोट का डस वोट ही आएगा, एंड देन देयर रेगेल एंड देन रेगेल, बिकॉज रेगेल मीन्स रूल, रेगेल मीन्स रूल्स एंड रेगुलेशन जो मैं बोला था राइट, एंड इट इज देयर रेगेल। एंड वेन एवर यू विल कॉन्जुगेट और वेन एवर यू विल बिल्ड अ सेंटेंस इट बिकम्स अ अकोजेटिव, बिकॉज ही इज अंडरस्टैंडिंग, ही इज डूइंग, ही इज करेक्टिंग, ही इज राइटिंग, सो ऑल ही इज डूइंग द एक्शन। एंड वंस यू आर पुटिंग, वंस यू आर डूइंग द एक्शन, द नेक्स्ट आर्टिकल और द नेक्स्ट नाउन, द आर्टिकल ऑफ द नाउन्स यू हैव टू पुट इट इन अकोजिटिव फॉर्म, दैट इज द रूल, एंड दैट्स वाई दिस एक्सरसाइज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। सो अगेन आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू, प्लीज राइट इट इन द नोटबुक, नोटबुक में लिखो ये प्रॉपरली, आप कॉन्जुगेट करो, एंड इफ यू हैव गॉट एनी काइंड ऑफ डाउट प्लीज आस्क मी, राइट, यू डोंट वरी अबाउट इट, ओके। सो नाउ यू कैन जस्ट सी द वर्ब हाबन, डस वर्ब हाबन, नाउ दिस हाबन वर्ब वी हैव ऑलरेडी सीन, एंड वॉट हैपन्स यू नो दिस हाबन ऑलवेज टेक अकोजिटिव फॉर्म, ऑलवेज टेक अकोजिटिव फॉर्म, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। सो लेट से ईश हाब वॉट आइनन ब्राइस्टिफ्ट, सी द एग्जाम्पल, ईश हाब आइनन ब्राइस्टिफ्ट, सो वॉट आई एम हैविंग अ पेंसिल, डू हास्ट आइन बुक, यू हैव अ बुक, एयर हार्ट डी हेफ्ट, ही हैज द नोटबुक्स, वीर हाबन ब्लाइस्टिफ्ट। नाउ व्हाट हैपन यू नो इन इन केस ऑफ प्लूरल फॉर्म, इन केस ऑफ प्लूरल फॉर्म इवन दो इफ यू डोंट पुट द आर्टिकल स्टिल इट इज करेक्ट, बट ऑलवेज यू डू नॉट पुट लाइक दिस, राइट। वीर हाबन ब्लाइस्टिफ्ट, फाइन। सो हियर यू डोंट हैव यू यू इफ यू आर नॉट पुटिंग वीर हाबन डी ब्लाइस्टिफ्ट, फाइन। वी हैव पेंसिल्स, राइट, वी हैव पेंसिल्स, सो यू डोंट हैव टू पुट द आर्टिकल, नॉट ऑलवेज, बट यू कैन सी दिस, यू नो ईर हाप डी क्राइड, क्राइड मीन्स चॉक्स, ऑल ऑफ यू आर हैविंग द चॉक्स लाइक दैट। जी हाबन काइन ब्यूशेर, काइन नो बुक्स, यू हैव नो बुक्स, राइट। नाउ सी, नाउ द युबुंग इज लाइक दिस दैट आइदर वी हैव टू पुट द आर्टिकल आइन और वी हैव टू पुट द वर्ब काइन, इट डिपेंड्स अपॉन द कॉन्जुगेशन ऑफ द वर्ब, इट कंटेक्स्ट ऑफ द वर्ब, कंटेक्स्ट अगर निगेशन रहेगा तो काइन पे आएगा, काइन काइनन काइनन, जैसे हम लोग का ये चल रहा है राइट, लाइक आइन आइनन, दिस इज वॉट वी हैव सीन, आइन आइनन आइनम, सो लाइक द ऑन द सेम लाइन काइन काइनन काइनम लाइक दैट, ओके, सेम थिंग, काइन काइन काइनेर काइनेर, सो इसके जैसे ही चलाने का है, ओनली द थिंग इज वॉट फॉर द काइन इट इज For the kind you are having the plural form as well, right? So kaina, kaina, kainan,
n. So like this, you know, d there like this, and last one is chimera like that. Okay. So this we have to put it like this, but otherwise kind of you have to conjugate like ein. Okay. Now let's see. I will only do the exercise, and if you are having any kind of doubt, please ask me. Please ask me, right? क्योंकि ये exercise बहुत important है. Okay. आप please miss मत करो. ध्यान से सुनो. Please carefully listen it. Was dash z here. Now z is polite form of you, right? So definitely I will write here, was haben sie here, right? Was haben sie here. If anybody has any doubt, please ask me, huh? Please ask me, was haben sie here, right? It's like what you are having here. So now I will answer, ich habe einen Bleistift. So I will same as over here, ich habe einen Bleistift. I have a pencil. Now next, dash z auch dash Fuller. So here also I have to put what? The first is question. So haben z, because why haben? Because z is capital, so that's why it is here. Haben z auch einen Fuller? Einen Fuller. Miss, what is the actually meaning of it? Do you also have a pen? Right? Haben Sie auch einen Füller? Do you have also a pen? So now the answer is nein. Now see, nein. So no, nein. And what is my answer? Nein, ich habe. मैं ऐसा लिखूँ. Nein, ich habe keinen. Now I will say, ich habe keinen Füller. Ich habe keinen Füller. Correct. This is what I will write it over here. Ich habe keinen Füller. No, I have no pencil. Right. So just see that this is how you will now will learn how you are going to form the sentence. Sentence कैसे बनाने का वो भी आपको समझ में आ जाएगा. Right. Verb should be at the second place, and then how you are going to put it. Okay. So kein. So nein, ich habe keinen Füller, because मैं अभी पहले ही no बोल रहा हूँ. So ich habe einen Füller कैसे बोलूंगा? No, I have a pen. ऐसा कैसे बोलूंगा? No, I have no pen. Pen है ही नहीं मेरे पास ऐसा. Okay. Now I will ask ध्रुव, third one try कर जरा. Hello, ध्रुव is there? हाँ, yes. Mein Freund. Has. नहीं नहीं पहले उसमें बोलना माइन फ्रेंड. माइन फ्रेंड. माइन फ्रेंड यानी एयर इज जीना रे. यस सर. माइन फ्रेंड हार्ट माइन बुक. आयन बुक. बिकॉज़ व्हाई इट इज आयन बुक? बिकॉज़ डस्ट बुक है, तो इसके लिए वही हो गया. वेरी नाइस. नेक्स्ट डू है ना. डू के आगे क्वेश्चन है. क्वेश्चन है यानी क्या आएगा इधर? हैज डू. इधर ऊपर तो आपको फटक से ये वर्ब तो कॉन्जुगेट किया है, तो मालूम ही पड़ रहा है ना. इधर हैज डू आउक करेक्ट. आइन बुक. यस. सो डैश कुछ भी नहीं आएगा. वेरी नाइस. वेरी नाइस. सो नाइन. नाइन इश हाबे काइन काइनन बुक. नो नो काइनन नहीं, डस है ना. सो काइनस काइन बुक. सो नाइन इज हैव अ काइन बुक. काइन बुक. परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. नेक्स्ट रिया इज देयर. हेलो हेलो. ठीक है ध्रुव तू संग. ध्रुव और एनीबॉडी एस वुड लाइक टू ट्राई. आदित्य आले का. आदित्य इज देयर. ध्रुव आदित्य इज देयर. आदित्य एब्सेंट है आज. आदित्य एब्सेंट है ना. ठीक है ध्रुव तू ट्राई कर. नेक्स्ट फोर्थ वन. यस सर. सर नाइस. सर सीता दी. बघ ना
हाबन जी आइन, हाबन जी आइन प्रागर। नाही नाही फ्रागा म्हणजे डी फ्रागा का डी हाबन फ्रागा ना म्हणजे काय येणार जी आयन फ्रागा आइन आईना। ठीक है सर, डी डी ना म्हणजे आयन आयन है ना अपोजिटिव मध्ये आयनच येणार बरोबर। हाँ नेक्स्ट नाइन नाइन इश हाँ हाबे हाँ काइनन हाँ प्रागर। काइन काइनो काइनो काइन हाँ ओके ईशाब काइन प्रागर। वेरी करेक्ट ओके नेक्स्ट एनीबडी एल्स वुड लाइक टू ट्राई कोण ट्राई करेल का यस सर, रिया आई विल ट्राई। अरे रे आर्यन आर्यन है ना आपला आर्यन यस सर। प्लीज ट्राई डज जीमेल हाँ डज सर नहीं करते हैं, जीमेल से पूछते हैं। डज जिमेर म्हणजे काय द रूम जरूर। ओके द रूम म्हणजे काय आलं इट इट म्हणजे एअर इज द फॉर्म आलं बरोबर ना डज हाँ मग डज जिमेर और डज जिमेर हार्ट, वेरी नाइस आता डज जिमेर हार्ट हाँ आता फूस बोर्डन डेयर डी डस काय आहे डेयर फूस डर बोर्डन डेयर फूस डेयरफुल बोर्डन ओके डेयर म्हणजे आईन पण डेयर सारखं चालणार आईन आयनन आइनन आयनम हा मग इकडे काय ना आइनन आयनन पुष्पोडन वेरी नाइस आइना डेक्का। वेरी नाइस डी डेक काय म्हणून आयनर डेक आलं ओके हाँ हा नंतर डी ट्यूरे म्हणून आइने वेरी नाइस आईने ट्यूर आइना कोण ट्यूर डस फेंस्टेरे म्हणून आईन फेंस्टेर म्हणजे आइन काहीच नाही इकडे फेंस्टर। ओके यस सर। ओके यस नेक्स्ट वन ऑल्सो ट्राय आर्यन आता ईर फॉर्म है ना ईर फॉर्म म्हणते डायरेक्टली ईरच आहे ईर म्हणजे काय त्याचं कॉन्जुगेशन आहे ना हाँ म्हणजे मग हाफ्ट मग नाउ दिस इज अ न्यू सेंटेन्स ना दॅट्स वाय आय विल स्टार्ट विथ एच कॅपिटल सो हाफ्ट हाफ्ट ईर ईयर बुशर उन कोण हेफ्टे नाइन वीर हाँ वीर नाइन वीर काइनन। हाँ वीर नंतर मग लगेच वर्ब ना वीर हाँ हाँ वीर हाबन हाँ कायना काइनो ड्यूशेर बुक ब्यूशेर कोण उंड कायना काइनन काइनो हेफ्टो। हाँ कायना हाँ कायना हाँ काइनो हेफ्टो। वेरी नाइस अरे एकदम सोपे आहे काय माहिती आहे का सी सी याच्यामध्ये कसं माहिती आहे ट्राय टू पुट इट इन युअर माइंड की काय करायचं नाउ द थिंग इज व्हॉट यू नो व्हॉट आय एम फीलिंग यू नो यू आर जस्ट कन्फ्यूज अबाउट यू नो द सब्जेक्ट बरोबर आहे आता यस सर। सब्जेक्ट आता लाइक तुम्ही इश डू एर इज दी आला तर डायरेक्टली यू नो इट यू नो इश डू एर इज दी वीर इज दिस दॅट इज फाईन ओके नाउ द थिंग इज व्हॉट डज झिमेर इट इज लाईक थर्ड सिंग्युलर फॉर्म ना थर्ड सिंग्युलर फॉर्म राईट बिकॉज यू आर नॉट टॉकिंग टू इश और माय सेल्फ और युअर और वी ऑल ऑफ यू अँड पोलाइट फॉर्म ऑफ यू तर आपण बोलतच नाही आहोत सो इट इज थर्ड सिंग्युलर फॉर्म सो लेट से इफ आय एम टॉकिंग टू आर्यन अँड हे आर्यन अँड लेट से आपला कोण आहे दुसरा ध्रुव नाउ इफ आय एम सेईंग आय आस्क सो इश फ्राग आता मी नवीनच सेंटेन्स तयार करतो लेट्स अज्युम इट इज नॉट रिटन ओव्हर हिअर अँड ट्राय टू अंडरस्टँड दिस इश फ्राग आर्यन उंट ध्रुव झी आंटवर्टन राईट मायन फ्राग करेक्ट हॅव यू अंडरस्टूड ध्रुव सर आंट हॅलो वोटन आठ वोटन अर्थ काय होता? अनटोटन टू आन्सर इश ओके फ्राग आय आस्क इश फ्राग ध्रुव उन आर्यन कळलं म्हणजे काय आय आस्क ध्रुव अँड आर्यन करेक्ट अँड नाउ व्हॉट आय वॉन्ट टू से झी फ्रागन दे आन्स दे झी अनटोटन दे आन्सर झी अनटोटन आणि दिस इज झी समजलं झी अनटोटन मायन फ्राग दे आर आन्सरिंग माय क्वेश्चन फ्राग इज यस डी फ्राग बरोबर आहे हॅलो सर। यस सर। हाँ यस आणि सर। नाउ आय एम युझिंग व्हॉट माइन इन्स्टेड ऑफ आईन
आई एम यूजिंग माइन, माइन है पॉजिटिव प्रोनाउन है, राइट? सो माइन है कसं चालणार, आईन सारखं चालणार, आईन आयनन आयनम है ना, तसंच माइन मायनम मायनम, राइट? मायन मायन मायनन, राइट? मायन मायनन असं चालणार आणि माइन माइन असं चालणार, म्हणजे जसं आईन आहे तसंच माइन चालणार. माइन म्हणजे काय? माय, बिकॉज दिस इज पॉझिटिव्ह प्रोनाउन, आय माय है ना, आपण इंग्लिश मध्ये पण वापरतो ना, दिस इज माय आन्सर, यू आर गिविंग माय आन्सर और माय क्वेश्चन्स आन्सर, राइट? सो दिस इज वॉट आय विल से, यु नो, झी अँटवर्टन, आय आस्क टू हे आर्यन अँड ध्रुव, दे आन्सर माय क्वेश्चन. सो झी अँटवर्टन माइन फ्राग, आणि फ्राग हे काय आहे? फ्राग हे डी ए अँड इट इज इन अकोजिटिव्ह फॉर्म अँड दॅट्स वाय मायन मायनस, म्हणून मायनस राहिलं. आर यू गेटिंग नाव? यस हा. आणि झी झी कशासाठी वापरलं मी? बिकॉज ऑफ दे ना, बिकॉज ऑफ दे, कारण दोघांना विचारतो म्हणून मी, हा म्हणून मी हे झी वापरलं जे स्मॉल झी येते. पण ऍक्च्युली वन्स यू आर स्टार्टिंग विथ द न्यू सेंटेन्स, आय एम गोइंग टू राईट इट वॉट एस कॅपिटल ओनली, बिकॉज इट्स अ न्यू सेंटेन्स ना, म्हणून. पण कॅपिटल झी स्टार्टिंगला आलं, इट डझंट मीन दॅट आय एम टॉकिंग नाऊ पोलाइट फॉर्म ऑफ यू, है ना? हॅलो, समजलं ना? सो दिस इज हाऊ यू यू शुड ट्राय, यू शुड ट्राय. कॅन एनीबडी, कॅन एनी वन ऑफ यू ट्राय एनी वन सेंटेन्स, काही सेंटेन्स तयार करा. सी, आतापर्यंत आपण एवढे वर्ब शिकलोयत, ओके? एनी वन कॅन ट्राय लाईक दिस. हे वरचं पण बघा, जरा वरचं एक्सरसाइज पण बघा. ध्रुव, हॅलो. हा सर. हा बघ, हा वरचा एक्सरसाइज आपण सॉल्व केला, करेक्ट सर? हे सेंटेन्स करेक्ट आहे का? आर्यन हास डू आईन. हा, आर्यन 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 हास नाही येणार, आर्यन हास नाही येणार, आर्यन इज ही ना रे, सो थर्ड सिंग्युलर फॉर्म ना, सो हास कसं येणार? हार्ट. हा करेक्ट. नाव अगेन रिपीट, अगेन से. आर्यन हार्ट डू आईन ब्लाइ स्टिफ्ट. नाही नाही, परत सांग, परत सांग. आर्यन हार्ट डू आईन ब्लाइ स्टिफ्ट. नो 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 नो, व्हॉट यू वॉन्ट टू से? इंग्लिश मध्ये सांग जरा. आर्यन तुझ्याकडे पेन्सिल आहे का? तुझ्याकडे पेन्सिल आहे का? नाही. आर्यन म्हणजे सी, नाउ द थिंग इज व्हॉट, आता आपण कसं काय केलंय, आता आपण वी आर ट्राइंग टू कन्वर्ट इन टू जर्मन, करेक्ट? आता जर्मन मध्ये रूल काय आहे की युअर हे युअर वर्ब शुड बी ऍट द सेकंड प्लेस, बरोबर आहे? वर्ब सेकंड प्लेस मध्ये पाहिजे ना. मग जर का तू असं विचारलं, राईट, आर्यन, आता मी इकडे बघा असं लिहितोय, सपोज आर्यन, राईट, आता कॉमा केला, आता हे मी जस्ट आर्यनला विचारतोय, नाव आय विल स्टार्ट विथ द न्यू, हा पण येणार सेकंड प्लेसला. नाही नाही, आता मी नवीन सेंटेन्स तयार करतोय, सपोज आर्यन, मी हाक मारली, आर्यन, करेक्ट? नाव आय विल स्टार्ट विथ द सेंटेन्स हास डू, बाकी तर तुझं बरोबर आहे, पण हास डू हास्ट येणार, हास डू आयनन काय तुला पाहिजे? ब्लाइ स्टिफ्ट. हा, हास डू आयनन ब्लाइ स्टिफ्ट, हा आन्सर करेक्ट आहे, हास डू आयनन ब्लाइ स्टिफ्ट. नाउ व्हॉट शुड बी द आर्यन्स आन्सर? सपोज त्याच्याकडे नाहीये, सपोज त्याच्याकडे नाहीये, सो व्हॉट ही विल से? नाइन नाइन. हा, नाइन नाही, आणि तुला सांगायचंय म्हणजे नाइन ही हॅज नो, ही हॅज नो पेन्सिल असं म्हणायचंय. नाइन, हा नाइन इज हाबन एअर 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 हाबन काइनन ब्लाइ स्टिफ्ट. एअर हेअर हाबन नाही, एअर हार्ट. हा, एअर हार्ट काइनन ब्लाइ स्टिफ्ट, करेक्ट, दिस इज करेक्ट. कळलं? हा, हे ट्राय करा तुम्ही, अजून अजून एखादा ट्राय करा, चला अजून एखादा ट्राय करा. नाव आता तू कोण? आता ध्रुव बोलला का? हो सर. हा, आता आर्यन तू ट्राय कर जरा. यस सर. एनीथिंग यू ट्राय, एनीथिंग यू. फॉर एक्झाम्पल आता हाबन वगैरे तर ठीक आहे. नाव यू सी सी दिस ना, एअर क्लेरन म्हणजे काय? एक्सप्लेन. श्लिझन म्हणजे क्लोज. फेअर स्टेन म्हणजे हे टू अंडरस्टँड. सो यू कॅन से इश फेअर स्टेह डेन झा स्निष्ट. सोप्प, इश फेअर स्टेह, बोल. इश फेअर स्टेह, हा, डेन झाट्स, डेन झाट्स निष्ट म्हणजे काय? व्हॉट इज द मीनिंग ऑफ इट? आय अंडरस्टँड द
आई डोंट अंडरस्टैंड द सेंटेंस. हाँ परफेक्टली राइट, डोंट अंडरस्टैंड द सेंटेंस यस राइट. आणि तुला असं विचारायचंय, असं तुला मला विचारायचंय राइट की हे बिटर फर्स्ट एंड देन दैट्स सिंपल. बिटर बोल, बेटा फर्स्ट फर्स्ट एंड देन दैट्स हैंड एंड शॉट्स फर्स्ट एंड म्हणजे यू आर फर्स्ट टॉकिंग हैंड अबाउट पोलाइट पोलाइट फॉर्म की प्लीज अंडरस्टैंड द सेंट और सॉरी आर नॉट अंडरस्टैंडिंग. आई विल से एयर क्लियर इन द डेन झाट्स, एयर क्लियर इन डेन झाट्स. एयर क्लियर म्हणजे काय, प्लीज एक्सप्लेन द प्लीज सेंटेन्स. एक्सप्लेन द सेंटेंस. ओके नाउ आई विल से गुड, नाउ आई विल से इश एयर क्लियर देन झाट्स. आई एम एक्सप्लेनिंग द सेंटेन्स राइट. यस डन, सर. मी आता पुढचं बघा. डन माखन झी कायनन फेलर, डान माखन जी कायनन फेलर, देन यू विल नॉट एनी मिस्टेक, यू विल नॉट डू एनी मिस्टेक. कायनन नो मिस्टेक्स, समझला, यस समझते. सर. ओके नाउ आई विल से राइट. ओके मी दिसतोय का व्हिडिओ मध्ये? हॅलो, सर तुमची टेक्स्टबुक वाली स्क्रीन ओपन है ना, दिसत आहात तुम्ही? हाँ ओके आता दिसतोय. यस सर. यस सर. Was Habeish here? Was Habeish here? बाय. Fraulein, the Fraulein गेली वाटते. रिया. ओके ठीक आहे. आर्यन. Was Habeish here? Here, आर्यन. जी हाबन. जी हाबन हाँ. डेर ब्लाइस्टेड देन हे ब्लाइस्टिफ नाही, ऍक्च्युअली पेन आहे, बट डेन फ्युलेअर. ओके डेन फ्युलर. ओके झी हाबन, आता झी हाबन का बोललं तू? बिकॉज यू आर ट्राइंग टू टेल मी व्हॉट, आपके पास पेन है ना. पोलाइट फॉर्म. हाँ यू विल नॉट से बिकॉज आई एम आस्किंग यू राइट, व्हाट व्हाट आई एम हैविंग हियर राइट. वास हब इज हियर, देन जी यू आर हाबन सेइंग डेन झी फ्युलर. हाबन. वेरी नाइस, ओके डेन फ्युलेअर. ओके नाउ नेक्स्ट. ध्रुव. यस Was सर. happens here? Let's say this is a book. Was happens here? हाबन आइनन हाँ बुक हाँ पूर्ण आइन सेंटेंस बुक करायचं. जी हाबन वी हाबन आइन बुक आइन बुक. आइन. हाँ सर आइन बोल लो. डस बुक है ना, आइन बुक. ओके सर. हाँ आइन आइन ना. हेलो समझ लगा? हो सर. हाँ यस. नाउ जस्ट या वास हाबन जी हियर. एनीबडी, खुशाली कोण आहे का? खुशाली यस सर. हम ट्राय करा ना तुम्ही पण. वास हाबन जी जी हियर, हाबन जी हाबन. आईन फ्युले. माझ्याकडे मेनी मेनी आहेत ना, तो आईन कसं येणार? आईन आईन इज नॉट टेकिंग फ्युले प्लुरल फॉर्म, सो दी डी फ्युले. फ्युलेअर, डी फ्युलेअर. आणि फ्युलेअरचं फ्युलरचं हे काय आहे, प्लुरल फॉर्म डी ओनली. ओके हा, सो दॅट्स व्हाय इट इज डी ओनली. सो इश हाब ऑर यू कॅन से झी हाबन डी फ्युलेअर, करेक्ट सर. डी इज इम्पॉर्टंट यू सेड ना, दॅट इफ वी डोंट राईट डी हा. डी सो डस हा, तो यू कॅन बिफोर. से, यू कॅन से झी हाबन फ्युलेअर, झी हाबन फ्युलेअर. ओके ते पण चालेल ना, काहीच प्रॉब्लेम नाही, समजलं. म्हणजे आयदर यू आर टू से झी हाबन डी फ्युलेअर, अदरवाइज यू से झी हाबन फ्युलेअर. ओके यस सर. राईट. नाउ विल से इश झायग, इश झायग आयनन फ्युलेअर. व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ इट? आय एम शोईंग अ पेन राईट. इश झायग आयनन फ्युलेअर, करेक्ट. खुशाली बोल, इश रिपीट कर. हाँ रिपीट कर. जाएगा, हाँ इज झायग, हाबेन. नहीं, सेम सेम सेंटेंस रिपीट कर. इश झायग इश जाएगा आयनन फ्युलेर. आयनन फ्युलेर. व्हेरी नाइस. म्हणजे व्हॉट इज द मीनिंग ऑफ इट? आय शो अ पेन, आय एम शोइंग अ पेन्सिल. आय एम शोइंग अ पेन, पेन फ्युलेर.
फ्युलर म्हणजे पेन, ब्लाइस्टिफ्ट म्हणजे पेन्सिल. ओके पेन्सिल हा ते इम्पॉर्टंट आहे. ओके नाव व्हॉट आय वॉन्ट टू से की ह्या आहे ना व्हॉट एव्हर एक्सरसाइजेस वी आर डुईंग यु नो ट्राय टू मेक युअर ओन सेंटेन्स आणि डायरेक्टली बोलणे का एक मत करू. व्हॉट यू डू यू राईट इट इन द नोटबुक, राईट इट इन द नोटबुक. काही पण सेंटेन्स तयार करायला सुरुवात करा. आय एम शोईंग टू यु नो आर्यन विल से आय एम शोईंग टू ध्रुव, ध्रुव विल से आय एम आस्किंग टू द टीचर, टीचर इज गिविंग मी द आन्सर, राईट. सो ही इज करेक्टिंग द मिस्टेक्स, आय डू नॉट अंडरस्टँड द सेंटेन्स. काही करा ना, जे व्हॉट एव्हर वी आर यु नो व्हॉट एव्हर वी हॅव सीन इन द टेक्स्ट बुक, राईट, व्हॉट एव्हर वी हॅव सीन यु नो ट्राय टू मेक इट युअर ओन सेंटेन्स, राईट. अँड वन्स यू विल डू युअर ओन सेंटेन्स, वन्स यू विल मेक युअर ओन सेंटेन्स, देन यू विल हॅव द कॉन्फिडन्स. समजलं खुशाली, आर्यन, ध्रुव, शुभंकर, सोहम, वेदांत, रिया, आयुष आणि अजून कोणी, श्रेया, एनी वन हॅज गॉट एनी डाऊट? नो सर. नो सर. सी आयुष अँड ऑल अदर स्टुडंट्स, वी हॅव टू कम्युनिकेट, इट इज कंपल्सरी, वी हॅव टू कम्युनिकेट. कळलं? कारण आपण सी कम्प्लिटिंग द 10 लेसन्स इज नॉट अ बिग डील फॉर अस, इट विल कम्प्लीट हार्डली विद इन 2-3 अवर्स, राईट. फटाफट कम्प्लीट करून टाकू, त्याचा काहीच प्रॉब्लेम नाही. बट द नेक्स्ट थिंग इज व्हॉट, व्हॉट इज द आउटकम? आउटकम इज दिस दॅट वी शुड एबल टू कम्युनिकेट ॲटलीस्ट फ्यू सेंटेन्सेस, पण ग्रॅमॅटिकली दे शुड बी करेक्ट, ग्रॅमॅटिकली परफेक्ट असले पाहिजेत. ग्रॅमॅटिकली डेअर माहीत नाही तर डेअरचं डी टाकलं, डीचं डस्ट टाकलं, राईट, ऑपोजिटिव्हच्या ऐवजी काहीतरी डाटिओस टाकलं, राईट. ऐसा नाही करणे का, ऐसा करू मत. अँड दॅट्स वाय दिस इज व्हेरी सिम्पल एक्सरसाइज बट व्हेरी इम्पॉर्टंट, राईट. नॉट ओनली वी आर डुईंग द एक्सरसाइजेस, आपल्याला फक्त एक्सरसाइजेस सॉल्व्ह नाही करायचे आहेत. वी आर नॉट गेटिंग एनी काइंड ऑफ मार्क्स ओवर हिअर, राईट. आपल्याला काही 10 पॉइंटर्स नाही काढायचे आहेत किंवा काहीच नाही. व्हॉट वी आर ट्राईंग टू से, वी हॅव टू स्पीक जर्मन लँग्वेज. आपल्याला जर्मन लँग्वेज बोलता आली, इमिजिएटली वी आर गॉट व्हेरी बिग यु नो ऑपॉर्च्युनिटीज इन द बिग बिग MNCs ऑर एनी अदर कंपनीज, राईट. आणि सपोज इवन दो वी यू डू A1 सर्टिफिकेट, आय हॅव सीन द पीपल हू हॅज डन देअर A1 सर्टिफिकेशन इवन फ्रॉम मॅक्सिमम भवन, स्टील दे कॅनॉट एबल टू स्पीक. इफ आय एम आस्किंग देम इंट्रोड्यूस युअर सेल्फ, इंट्रोड्यूस युअर प्रोजेक्ट, इंट्रोड्यूस युअर फॅमिली ऑर व्हॉट एव्हर इट इज, यु नो इंट्रोड्यूस युअर ऑर यु नो डिस्क्राईब युअर क्लासरूम, डिस्क्राईब युअर कॉलेज, अँड दे कॅनॉट एबल टू स्पीक दॅट, अँड दॅट इज व्हॉट इज अ प्रॉब्लेम विथ देम पीपल. कारण का, त्यांनी एक्सरसाइजेस सॉल्व भरपूर केले आहेत अँड जेवढं एक्झामला पाहिजे तेवढंच केलं आहे. उसके आगे जाके हम लोग को हमारा खुद का स्पीच बोलने को आना चाहिए, वैसा वो लोगों ने खुद कोशिश किया ही नहीं. और हमारे पास कैसा है मालूम है, फॉर्चुनेटली वी हैव गॉट 1 ईयर स्पैन ऑफ टाइम, पूरा 1 साल अपने पास है. सो 1 साल में हम लोग मैक्सिमम यूटिलाइज करके धीरे धीरे जाएंगे, लेकिन हम लोग का खुद का नया कुछ जनरेट करने का कोशिश करेंगे. वी विल ट्राई टू स्पीक फ्रॉम अवर साइड, राइट, ट्राई टू राइट इट. और मैं ऐसा बोलता हूँ ना, ट्राई टू राइट मैक्सिमम ऑन द नोटबुक. जितना नोटबुक पे लिखोगे ना उतना आपको समझ में आ जाएगा, अरे कुछ तो गड़बड़ हो रहा है. एंड यू विल ओनली कम टू नो एंड ट्राई टू रिमेंबर ऑल द चार्ट्स. चार्ट जितना रिमेंबर है उतना आपको ये अच्छा जाएगा, करेक्ट. नाउ लेट्स सी, अरे मी हेच नाही केलं वाटते शेअर, आय जस्ट मला वाटलं मी स्क्रीन शेअर केली आहे. Aryan, can you able to see the screen? Yes, sir. Okay. Now see. Next, आगे जाते हैं. Heisen und Schlesen. Heisen und Schlesen. So this verb in the first lecture only we have seen because we want to give the answer. We heise do is heise and this is what the asset beta symbol जैसा है ना वो asset. This new character or new symbol that we have seen. This is one of the alphabet, right, in German language. And on the same line, you can see the new verb also. Schließen means to close and Heisen means to be called as. So now the conjugation that we know it, right? Ich heise, du heist. And we have seen, right, while conjugating ki wapas ST nahi lagte.
वापस एस टी क्यों नहीं लगता है? बिकॉज इटसेल्फ, दिस इज इटसेल्फ डबल एस, सो ट्रिपल एस कभी नहीं आता है. ट्रिपल एस कौन से भी वर्ड में ट्रिपल एस है ही नहीं, राइट? यू चेक आउट ऑल द डिक्शनरीज इन जर्मन, सो ट्रिपल एस कभी नहीं है, राइट? सो यू हैव टू कन्वर्ट दिस डबल एस इनटू बिट, दिस एसेट दैट इज बीटा, एंड दैट्स व्हाई यू कैन सी डू हाइस्ट एंड एयर इज द हाइस्ट, एंड दैट्स व्हाई एयर इज द एंड डू फॉर्म आर सेम. इश डू एयर इज दी, डू आणि एअर फॉर्म काय सेम होते, राईट? ऑन द सेम लाईन यू कॅन सी डू श्लिस्ट अँड एअर इज दी श्लिस्ट, बोथ आर सेम, राईट? वाय? इवन दो अवर रूल इज ई एस टी टी, आपला रूल कसा आहे, ई एस टी टी आहे ना, पण एस टी तर एस लागत नाही, म्हणून हा टी आणि हा टी सेम आहे. ध्रुव, आर यू अंडरस्टँडिंग? सर एकदा परत रिपीट करा. हा, अभी देखो ये कैसा है, इश हाइज, ओके, इश हाइज डू हाइस्ट. नाउ अभी अपना रूल कैसा है, राइट? नाउ आई विल राइट इट हियर, मैं अभी इधर लिखता हूं, राइट? राइट, हम लोग को क्या करने का है, एच ई आई एस एस ही है ना, ट्राई टू मेक इट एस एस के बजाय एसेट किया, ऐसा सोचो. हाँ, ऐसा सोचो. ओके, तो नाउ अदरवाइज आई विल ओपन दिस जर्मन टाइपराइटर. ओके, सी दिस, नाउ आई विल टेक दिस, नाउ इट्स ओके. Eisen, okay. Now, what is our rule saying? Ish do air s g, okay, and wir ir and g z, okay. Ata kya karayacha? Now we know it, right? How you are conjugating the verb en en nikalte ho aur jo bhi bosta hai, that is the stem of the verb. तो हाइजन हाइस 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 सगळीकडे मी हाइस हाइस लिहिलं. ओके, दिस इज व्हॉट जनरली वी डू इट इन अवर चाइल्डहुड. ओके, नाउ द थिंग इज व्हॉट व्हॉट टाइप ऑफ एंडिंग वी हॅव टू राईट. ओके, सो एंडिंग काय टाकायचं आपल्याला, व्हॉट इज अवर रूल सेज, अवर रूल सेज दॅट ई एस टी टी आणि हाँ बेन, इयन, हेलो हेलो, यस सर, हाँ यस. तो ये तो रूल हम लोग को मालूम है ना, ई एस टी टी ई एन टी ई एन. नाउ द थिंग इज दैट ईश हैज अ, करेक्ट? नाउ हियर इंस्टेड ऑफ पुटिंग एस टी, इंस्टेड ऑफ पुटिंग एस टी वी विल जस्ट पुट टी. व्हाई टी? बिकॉज एसेट इज अगेन डबल एस ओनली, राइट? आता परत मी एस टी, वापस मैंने एस टी अगर ऐड किया तो कितना एस हो जाएगा, ट्रिपल एस हो जाएगा, एंड ट्रिपल एस परमिशन नहीं है, कौन से भी वर्ड में ट्रिपल एस डालने का परमिशन नहीं है. सो इसके लिए आई विल रिमूव एस एंड आई विल पुट टी ओनली, एंड ओवर हियर इट इज सेम. सो ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है. खाली एक ही मॉडिफिकेशन क्या है, इंस्टेड ऑफ एस टी आई हैव टू पुट टी ओनली. आता इधर भी टी डाला, इधर भी टी है, तो उसका मतलब क्या है, दोनों सेम ही हो गया ना ये. हाँ सर, बस सेम थिंग वी आर डूइंग इट ओवर हियर, जस्ट सी, इधर भी देखो ना, यही तो मैं इधर बोल रहा हूँ, राइट? डू एंड एयर इज दी फॉर्म आर सेम. आता समझ लो, अभी किसको डाउट है? हेलो, हाँ, इधर भी ऐसे ही है ना, श्लीजन, इसमें भी सेम थिंग है कि वीर इर जीजी, फॉर्म तो सेम ही है, ई एन टी ई एन, वो बात बराबर है, लेकिन इसमें वापस एसेट एंडिंग में आता है ना, तो एसेट आता है तो वापस एस टी डालने का क्या नहीं, सो रिमूव एस एंड पुट टी ओनली. अगर पुट टी डाला तो सामने हम लोग को क्या दिखाई देता है, अरे डू एंड एयर इज दी फॉर्म सेम है, तो रहने दो ना सेम. किसने बोला है कि नहीं रहने रहना ही नहीं चाहिए, ऐसा किसने बोला नहीं है. एंड अवर जर्मन ऑल्सो द ग्रामर ऑल्सो टेल्स अस लाइक दैट ओनली, राइट? ओके, सो ये तो हम लोग को मालूम पड़ा, करेक्ट? नाउ हाइजन और श्लीजन हाउ यू आर गोइंग टू कॉन्जुगेट,
Is it fine now? Yes, Dhruv, sir. हाँ yes fine. Now can you tell me खुशाली होती का ही? Hello. Yes, sir. हाँ खुशाली, now you you solve this exercise number one. We heist the do. हाँ we heist do. Yes, I heist do is. हाँ. Heist say. हाँ. Paul. Is heist the Paul. कल्ला करेक्ट, वेरी नाइस. नेक्स्ट सॉल्व कर खुशाली, सगळं सॉल्व करून टाक पटकन. हाईस्ट डू आउक पॉल नाइन इश हाईजे निस्ट पॉल. वेरी गुड. आता पॉल नको म्हणा, पॉल आहे ठीक आहे. पॉल आपण आता इन इंग्लिश यू आर सेइंग पाऊल, अदरवाइज से पाऊल बिकॉज ते जर्मन मध्ये पी ए यू एल आहे ना, तो पाऊल म्हण. तिकडे पण पॉल म्हणत असेल तर फाईन, इट्स अ जनरल युनिव्हर्सल वर्ड, सो असं काय रूल नाही. नेक्स्ट येट्स. Yes, sir. Yes, yes. Yes, sir. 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 Yes, heist do. Ah, आता heist नाला का? Heist. नहीं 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 नहीं. Heist war बनाना का, Schlesien war बनाना. हाँ, Schlesien. हाँ, you are closing the book ना? You are not calling the book. So, yes. हाउस म्हणजे काय? येट्स अर्थ काय? येट्स म्हणजे नाव. येट्स म्हणजे नाव. तो काय सांगतोय? नाव यू क्लोज द बुक प्लीज. बेटा म्हणजे प्लीज. नाव यू क्लोज द बिग सॉरी बुक अँड गो ऍट होम. नाक हाऊस म्हणजे ऍट होम. ओके नेक्स्ट. नेक्स्ट एअर हाईस्ट. एअर हाईस्ट येणार का? एअर स्लिस्ट. एअर स्लिस्ट दास फेन्स्टर ओन डू इकडे काय म्हटलंय? ही क्लोजेस द विंडो अँड यू क्लोज द डोअर. करेक्ट. राईट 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 परफेक्टली राईट. ओके ओके. नाऊ हिअर इट इज इम्परॅटिव्ह. इम्परॅटिव्ह मीन्स एक्सक्लेमेटरी सेंटेन्स. आता हे एक्सप्लेनेटरी सेंटेन्स एक्सरसाइज आहे ना, आपण नेक्स्ट टाइम घेऊया. ओके सो अप टू दिस मच इट इज फाईन फॉर अस, कारण हा थोडासा हेवी डोस होते. इज इट फाईन ध्रुव, आर्यन, खुशाली? हा यस सर. सी वी विल गो स्टेप बाय स्टेप. ओके बट वी विल ट्राय टू गो इन डेप्थ. इन डेप्थ में जाके थोड़ा सा उसका हम लोग ये महसूस करेंगे हाउ इट इज, हाउ यू आर गोइंग टू बिल्ड अ सेंटेंस. आप कैसे सेंटेंस बिल्ड करते हो, that is what is very very important, right? Okay, anything yes, else sir. Anything else you would like to ask? Hello Riya, are you there? Hello Riya, ka network ja raha hai. Riya, are you there? Hello. Ha, your network is going and what is that, something goes wrong? Yes. Okay, fine, fine, no problem. So I think auf Wiedersehen today, because you know the exercise is what we are doing. Please solve it. Please solve it. Try to make your own sentence. Try to make your own sentence. And if you have got any doubt, again I am telling, you can write the exercises and show it to me. Show it to me. Okay. कुछ भी doubt रहेगा तो मुझे पूछो.